This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. Hey guys, welcome to another video। ये जो है हमारे पास टेक्नो पोवा मॉडल है और इसमें प्रॉब्लम है कि इसमें वॉल्यूम जो है बहुत ही कम आ रहा है, ना के बराबर वॉल्यूम आ रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं इसमें वॉल्यूम बढ़ा चुका हूं, लेकिन फिर भी कोई भी वॉल्यूम नहीं आ रहा है। तो चलिए इसको चेक करते हैं कि प्रॉब्लम कहां से है। सबसे पहले जो है हम इसको फ़ोन को लॉक ही कर देते हैं और सिम इजेक्टर की मदद से इसका सिम ट्रे हटा लेंगे। तो चलिए इसको जो है हम कार्ड की मदद से खोलेंगे। यहाँ पे हमने कार्ड फंसाया, ये देखिए हमारा फ़ोन जो है ओपन हो चुका है। स्पीकर ओपन करने के लिए हम सारे स्क्रू को ओपन कर लेंगे। सारे स्क्रू को हमने जो है ढीला कर दिया है। इसको हम रिमूव करेंगे। तो चलिए इसको जो है अब हम रिमूव करेंगे पहले स्पीकर को। यहाँ पे जो है हमारा स्पीकर रिमूव हो चुका है। हम इसको एक बार पहले अच्छे से क्लीन कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे काफ़ी सारा डर्ट जमा हो रखा है, इसकी वजह से हो सकता है कि हमारा स्पीकर दब गया हो। तो पहले इसको हम क्लीन करेंगे। तो ये देखिए गाइस, हमने जो है स्पीकर को अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब इसको हम बैठा लेते हैं और बैठा करके एक बार हम चेक करेंगे कि क्या स्पीकर से साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो ये देखिए जो है यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा के देखते हैं। लेकिन यहाँ पे एकदम लो साउंड आ रहा है, यानी कि कोई भी फीडबैक नहीं है यहाँ पे। तो हम जो है दूसरा स्पीकर इसमें लगा करके देखेंगे। यहाँ पे जो है मैं नॉर्मली यूनिवर्सल स्पीकर लगा करके और चेक करूँगा हमारा स्पीकर जो है दूसरा स्पीकर काम करता है या नहीं करता है। ये देखिए हमने जो है ये स्पीकर लगा दिया है, इसको हम चेक कर लेंगे। ये देखिए गाइस, हमारा जो है दूसरा स्पीकर बज रहा है। आप सुन सकते हैं साउंड, इसमें स्पीकर जो है प्रॉपर वर्क कर रहा है।
तो हम यहाँ पे जो है इसको दूसरा स्पीकर ही लगा करके सही कर सकते हैं। तो इसमें हम स्पीकर को पूरी तरीके से फिक्स करके उसके बाद आपको दिखाते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया है या नहीं। पहले इसको हम लॉक कर लेंगे। इसको हम स्पीकर बॉक्स में ऐसे ही फिक्स कर देंगे, क्योंकि सेम साइज़ का हमारे पास स्पीकर नहीं है। तो हम जो है यहाँ पे यूनिवर्सल स्पीकर का यूज़ कर रहे हैं। इसको हम पहले फिक्स कर लेंगे यहाँ पे। चलिए गाइस, हम यहाँ पे जो है स्पीकर को हमने फिक्स कर लिया है। हम इसको अच्छे से सोल्डर कर लेंगे। हमारा जो है स्पीकर फिक्स हो गया है। अब हम इसको सारे स्क्रू को कस लेंगे। ये देखिए गाइस, ये हमारा पुराना स्पीकर था और हमने इसकी जगह पे जो है यूनिवर्सल स्पीकर लगाया है। और आप भी इसी तरह से, अगर आपके फ़ोन में स्पीकर से दबा हुआ साउंड आने का प्रॉब्लम आ रहा है या फिर बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है, तो आप स्पीकर चेंज करके और अपने प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। बहुत रेयर केसेस में होता है कि हमारे फ़ोन में मदरबोर्ड से कोई इशू आता है, नहीं तो जनरली स्पीकर को चेंज कर देने से हमारा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाता है, या फिर क्लीनिंग की से भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाता है। तो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बाकी मैं एक बार फिर से आपको स्पीकर को फिर से आपको बजा करके सुनाते हैं। ये देखिए, जैसा कि आप सुन सकते हैं एकदम क्लियर साउंड आ रहा है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।